न्यू व्लॉग। टुडे आज मैं बताऊंगी कि हिचकी को कैसे ले जाते हैं। यहाँ पर बच्चा घूम रहा है इसलिए मैं इधर उधर देख रही हूँ, लेकिन कोई बात नहीं। पहले पानी लेना है, पीना है। पहले बता देती हूँ, मैं तो बोल नहीं पाऊंगी। पहले पानी लेना है मुंह में और फिर लेके रखना है मुंह में, और फिर ऐसे ऐसे घूम के ऐसे ऐसे 6 बार घूमना है। ऐसे 1 2, ठीक है, 6 बार घूमना है, ठीक है। और फिर खड़े होकर थोड़ी देर रुकना है और फिर पी लेना है पानी, ठीक है। चलिए, बाय गाइस।